सो हे गाइस, आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि विंडोज़ लैपटॉप या कंप्यूटर में USB कनेक्ट या क्लोज प्रोग्राम करते टाइम जो डिफ़ॉल्ट साउंड आता है उसको कैसे चेंज करके अपना फेवरेट या फ़नी साउंड इफ़ेक्ट लगा सकते हो। ये ट्रिक विंडोज़ 10 और विंडोज़ 11 दोनों के लिए काम करती है। सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन करो और इंटरनेट से कोई भी साउंड इफ़ेक्ट या मीम साउंड डाउनलोड कर लो। चलिए शुरू ध्यान करते हैं। रहे साउंड शॉर्ट और क्लियर हो। अगर आपका साउंड MP3 फॉर्मेट में नहीं है तो उससे पहले MP3 में कन्वर्ट कर लो। MP3 डाउनलोड होने के बाद नेक्स्ट स्टेप में उस MP3 फाइल को WAV फॉर्मेट में कन्वर्ट करना होगा, क्योंकि विंडोज़ में साउंड इफ़ेक्ट सेट करने के लिए WAV फॉर्मेट कंपलसरी होता है। कन्वर्टर वेबसाइट ओपन करो, अपनी MP3 फाइल अपलोड करो, कन्वर्ट पर क्लिक करो और WAV फाइल डाउनलोड कर लो। अब कंट्रोल पैनल ओपन करो, वहाँ से साउंड ऑप्शन पर क्लिक करो और ऊपर साउंड टैब में जाओ। यहाँ आपको प्रोग्राम इवेंट्स का ऑप्शन मिलेगा जिसमें डिवाइस कनेक्ट, डिवाइस डिस्कनेक्ट, एरर और नोटिफिकेशन जैसे ऑप्शंस होते हैं। अब डिवाइस कनेक्ट सिलेक्ट करो, ब्राउज पर क्लिक करके अपनी कन्वर्टेड वेव फाइल चूज़ करो, फिर अप्लाई और ओके पर क्लिक कर दो। बस अब जब भी आप USB केबल लगाएंगे आपका कस्टम साउंड इफेक्ट प्ले होगा। इसी तरह आप विंडोज़ के और भी इवेंट्स के साउंड अपनी पसंद के हिसाब से चेंज कर सकते हो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसी ही इंटरेस्टिंग विंडोज़ ट्रिक्स के लिए चैनल को फॉलो करें।